तो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है। मैंने पहले खुराक डाली है, काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से खा रहे थे, लेकिन ये चूज़े को पता नहीं क्या है, बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। ये कुछ नहीं खा पी रहा। खुद ही मैंने इसे पानी पिलाया है, अभी इसके अंदर मैंने रखा हुआ है ताकि कुछ खा ले, लेकिन ये कुछ खा नहीं रहा, ना इसे चलने हो रहा है। ये देखिए यहाँ पर जहाँ पर मैं बिठा के जाता हूँ वहाँ पर बैठा रहता है, थोड़ा सा भी नहीं हिलता और ऐसे ही बैठा रहता है। पता नहीं इसे क्या मसला है, जब से ये निकला तब से ये ऐसा कर रहा है। और आप दोस्तों को पता है तो कमेंट में लाजमी बताइएगा कि इसे क्या मसला होगा। बाकी चूज़े माशाल्लाह से काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं, देखिए काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हैं।